पर और शब्द संसार में आज आप हैं बेनिश के साथ। और आज जयंती है काका हाथरसी की, हास्य और व्यंग के महान कवि, जिनको आज तक उनकी जिनकी रचनाएं जो हैं आज तक हमें उनकी याद दिलाती हैं। और इनकी जो
शैली थी उसकी छाप इनकी पीढ़ी के अन्य कवियों पर तो पड़ी ही, बल्कि आज भी अनेकों लेखक और व्यंग कवि जो हैं वो काका की रचनाओं की शैली को अपनाकर लाखों श्रोताओं और पाठकों का मनोरंजन कर रहे हैं। तो काका का जन्म जो है वो आज ही के दिन 1906 में हुआ था हाथरस उत्तर प्रदेश में, और इनकी रचनाएं जो हैं वो किसी परिचय की मोहताज नहीं, हम सभी जानते हैं। और अक्सर इनकी रचनाओं को पढ़कर सुनकर जो है हम अपना मनोरंजन करते हैं। और तो काका जी की कुछ रचनाएं हम आज आपके लिए शब्द संसार में लेकर आए हैं, लेकिन पहले इस गीत को सुनते हैं और उसके बाद काका जी की हास्य और व्यंग से भरपूर मजेदार रचनाएं। सुनते रहिए एफएम गोल्ड 100.1 मेगाहर्ट्ज़ पर। एक मुसाफिर को दुनिया में क्या चाहिए, सिर्फ थोड़ी सी दिल में जगह चाहिए। एक मुसाफिर को दुनिया में क्या चाहिए, सिर्फ थोड़ी सी दिल में जगह चाहिए। बैठ जाऊं कोई बैठा कोई लेटा मगर खड़े हम, ये कैसी खुद गर्जी ये कैसा है सितम। कोई बैठा कोई लेटा मगर खड़े हम, ये कैसी खुद गर्जी ये कैसा है सितम। खिसक जरा प्यारे सरक जरा प्यारे, खिसक जरा प्यारे सरक जरा प्यारे, साथ मिलकर हमें चाहिए। एक मुसाफिर को दुनिया में क्या चाहिए, सिर्फ थोड़ी सी दिल में जगह चाहिए। बैठ जाऊं ओ मोटे लाला तूने है कैसा चल, टिकट तेरा सिंगल मगर तू डबल। ओ मोटे लाला तूने किया है कैसा चल, टिकट तेरा सिंगल मगर तू डबल। खिसक जरा प्यारे सरक जरा प्यारे, खिसक जरा प्यारे सरक जरा प्यारे, ऐसी बॉडी में दिल भी बड़ा चाहिए। एक मुसाफिर को दुनिया में क्या चाहिए, सिर्फ थोड़ी सी दिल में जगह चाहिए। बैठ जाऊं हम पर भी जरा कर दो इनायत की नजर, खुशी से कट जाए हमारा भी सफर। हम पर भी जरा कर दो इनायत की नजर, खुशी से कट जाए हमारा भी सफर। खिसक जरा प्यारे सरक जरा प्यारे, खिसक जरा प्यारे सरक जरा प्यारे, यो किसी का ना दिल तोड़ना चाहिए। एक मुसाफिर को दुनिया में क्या चाहिए, सिर्फ थोड़ी सी दिल में जगह चाहिए। मैंने कहा बैठ जाऊं। देवी जी कहने लगी कर घूंघट की आड़, हमको दिखलाए नहीं तुमने कभी पहाड़। तुमने कभी पहाड़ हाय तकदीर हमारी, इससे तो अच्छा मैं नर होती तुम नारी। कहें काका कविराय जोश तब हमको आया, मानचित्र भारत का लाकर उन्हें दिखाया। देखो इसमें ध्यान से हल हो गया सवाल, ये शिमला ये मसूरी ये है नैनीताल। ये है नैनीताल कहो घर बैठे बैठे, दिखला दिए पहाड़ बहादुर हैं हम कैसे। कहें काका कवि चाय पियो और बिस्कुट कुतरो, पहाड़ क्या है उतरो चढ़ो चढ़ो फिर उतरो। ये सुनकर वो हो गई लड़ने को तैयार,
मेरे बटुए में पड़े तुमसे मर्द हजार, तुमसे मर्द हजार मुझे समझा है बच्ची। मेरे बटुए में पड़े तुमसे मर्द हजार, तुमसे मर्द हजार मुझे समझा है बच्ची। बहका लोगे कविता गढ़कर झूठी सच्ची। कहें काका भयभीत हुए हम उनसे ऐसे, अपराधी हो कोतवाल के सम्मुख जैसे। आगा पीछा देखकर करके सोच विचार, हमने उनके सामने डाल दिए हथियार। डाल दिए हथियार आज्ञा सिर पर धारी, चले मसूरी रात्रि देहरादून गुजारी। कहें काका कविराए रात भर पड़ी नहीं कल, चूस गए सब खून देहरादूनी खटमल। सुबह मसूरी के लिए बस में हुए सवार, खाई खंदक देखकर चढ़ने लगा बुखार। चढ़ने लगा बुखार ले रही वे उपकाई, नींबू चूरन चटनी कुछ भी काम ना आई। कहें काका वो बोली दिल मेरा बेकल है, हमने कहा पति से लड़ने का ये फल है। तो काका जी की एक कविता का एक ये छोटा सा अंश आपके लिए। ऐसे ही हास्य से भरपूर कुछ और कविताएं भी हैं, और आपने तो बहुत सारी कविताएं उनकी जरूर पढ़ रखी होंगी, सुन रखी होंगी। तो इस कविता के बाद एक गीत तो बनता ही है, और फिर उसके बाद एक और कविता काका जी की बहुत मजेदार हम आपके लिए लेकर आएंगे। बड़े मियां दीवाने ऐसे न बनो, हसीना क्या चाहे हमसे सुनो। ओ बड़े मियां दीवाने ऐसे न बनो, हसीना क्या चाहे यही तो मालूम नहीं है, हमसे सुनो। सबसे पहले सुनो मियां करके वर्जिश बनो जवां, सबसे पहले सुनो मियां करके वर्जिश बनो जवां। चेहरा मालिश किया करो, थोड़ी मालिश किया करो, स्टाइल से उठे कदम, सीना ज्यादा तो पेट कम। ऐ किपला उजले बालों को रंग डालो, बन जाओ गुलबाम। बड़े मियां दीवाने ऐसे न बनो, हसीना क्या चाहे हमसे सुनो। सीखो करतब नए नए, फैशन के ढब नए नए, सीखो करतब नए नए, फैशन के ढब नए नए। ढीला ढाला लिबास क्यों, रेशम पहनो कपास क्यों। फन ये जादूगरी का है, अरमा तुमको परी का है। तो किपला मारो मंत्र टेढ़ी बनकर, निकलो वक्त शाम। बड़े मियां दीवाने ऐसे न बनो, हसीना क्या चाहे हमसे सुनो।
तन्हाई में अगर कहीं आ जाए वो नजर कहीं, तन्हाई में अगर कहीं आ जाए वो नजर कहीं, कहिए हाथों में हाथ डाल ए गुल चेहरा परी जमाल, मुद्दत से दिल उदास है तेरे होंठों की प्यास है, ऐ दिल पर मेरे लब पर कब छलकेगा तेरे लब का जाम बड़े मियां दीवाने, ऐसे न बनो हसीना क्या जाए हम ससनो ओ बड़े मियां दीवाने, ऐसे न बनो हसीना क्या जाए यही तो मालूम नहीं है हमसे सुनो। इस तन्हाई में ऐ हसी इतनी दूरी भली नहीं, आया मौसम बहार का रख ले दिल बेकरार का, मेरे हाथों तुम तुम में हाथ डाल ऐ गुल चेहरा परी जमाल, मुद्दत से दिल उदास दादा दास है तेरे होठों की प्यास है, ऐ दिल पर मेरे लब पर कब छलकेगा तेरे लब का जा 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 आम। काका वेटिंग रूम में फंसे देहरादून, नींद न आई रात भर, मच्छर चूसे खून, मच्छर चूसे खून देह घायल कर डाली, हमें उड़ा ले जाने की योजना बना ली, किंतु बच गए कैसे ये बतलाएं तुमको, नीचे खटमल जी ने पकड़ रखा था हमको, हुई विकट रस्सा कशी थके नहीं रणधीर, ऊपर मच्छर खींचते नीचे खटमलवीर, नीचे खटमलवीर जान संकट में आई, गिगियाए हम जय जय हनुमान गुसाई, पंजाबी सरदार एक बोला चिल्ला के, ताणु पूजन करना होवे तो करो बाहर जाके। तो काका जी की एक और बेहद मजेदार रचना आप सभी के लिए, और इसके बाद एक मजेदार सा गीत भी आपके लिए, सुनते रहिए एफएम गोल्ड 100.1 मेगाहर्ट्ज पर। जाने कहा मेरा जिगर गया जी, अभी अभी यहीं था किधर गया जी, किसकी अदाओं पे मर गया जी, बड़ी बड़ी अखियों से डर गया जी, अरे जाने कहा मेरा जिगर गया जी, अभी अभी यहीं था किधर गया जी, किसकी अदाओं पे मर गया जी, बड़ी बड़ी अखियों से डर गया जी, कहीं मारे डर के चूहा तो नहीं हो गया, कहीं मारे डर के चूहा तो नहीं हो गया, कोने कोने देखा न जाने कहाँ खो गया, कोने कोने देखा न जाने कहाँ खो गया, यहाँ उसे लाए काहे को बिना काम रे, जल्दी जल्दी ढूंढो के होने लगी शाम रे, यहाँ उसे लाए काहे को बिना काम रे, जल्दी जल्दी ढूंढो के होने लगी शाम रे, जाने कहाँ मेरा जिगर गया जी, अभी अभी यहीं था किधर गया जी, किसकी अदाओं
बड़ी बड़ी अखियों से डर गया जी। कोई उल्फत की नजर जरा फेर दे, कोई उल्फत की नजर जरा फेर दे, ले ले तो चारा ने जिगर मेरा फेर दे, ले ले तो चारा ने जिगर मेरा फेर दे। ऐसे नहीं चोरी खुलेगी तकरार से, चलो चलो खाने बताए जमादार से, ऐसे नहीं चोरी खुलेगी तकरार से, चलो चलो खाने बताए जमादार से। जाने कहां मेरा जिगर गया जी, अभी अभी यहीं था किधर गया जी, किसकी अदाओं पे मर गया जी, बड़ी बड़ी अखियों से डर गया जी। सच्ची सच्ची कह दो दिखाओ नहीं चाल रे, सच्ची सच्ची कह दो दिखाओ नहीं चाल रे, तूने तो नहीं है चुराया मेरा माल रे, तूने तो नहीं है चुराया मेरा माल रे। बातें हैं नजर की, नजर से समझाऊंगी, पहले पढ़ो पैया तो फिर बतलाऊंगी, बातें हैं नजर की, नजर से समझाऊंगी, पहले पढ़ो पैया तो फिर बतलाऊंगी। जाने कहां मेरा जिगर गया जी, अभी अभी यहीं था किधर गया जी, किसकी अदाओं पे मर गया जी, बड़ी बड़ी अखियों से डर गया जी। अरे जाने कहां मेरा जिगर गया जी, अभी अभी यहीं था किधर गया जी, किसकी अदाओं पे मर गया जी, बड़ी बड़ी अखियों से डर गया जी। Think IIT, think Vidya Mandir. Think IIT, think Vidya Mandir. Register today for Vidya Mandir Intellect Quest on 14th and 15th October. Think IIT, think Vidya Mandir. चमन के फूल भी तुझको गुलाब कहते हैं, चमन के फूल भी तुझको गुलाब कहते हैं, हमें नहीं है सभी, हमें नहीं है सभी लाजवाब कहे। तुझको
सनम इसी किरण को सनम आफताब कहते हैं। सभी लाजवाब कहते हैं चमन के फूल भी तो छुपा चश्म हैरान की कसम रो परेशान के कसम मांग लो जान तुम्हें आज मेरी जान की कसम गजब की बात गजब की बात हमें नहीं है हमें नहीं हमें नहीं है सभी लाजवाब कहते चमन के फूल भी तुझको संभल के पीना इसे संभल के पीना इसे सब शराब कहते हमें नहीं है हमें नहीं है सभी लाजवाब कहते चमन के फूल तुझे को गुलाब कहते हैं हमें नहीं है सभी लाजवाब कहते कविता जगत की एक और महान हस्ती एक जो है उनका भी आज जन्मदिन है, आज जयंती है उनकी। आज ही के दिन 1931 में उनका जन्म हुआ था बिलासपुर छत्तीसगढ़ में। बात कर रहे हैं हम श्रीकांत वर्मा जी की। वो गीतकार थे, कथाकार थे और समीक्षक के रूप में भी उनको जाना जाता है। राजनीति से भी जुड़े तथा राज्यसभा के सदस्य रहे। 1957 में प्रकाशित भटका मेघ, 1967 में प्रकाशित माया दर्पण और दिनारंभ, 1973 में प्रकाशित जलसाघर और 1984 में प्रकाशित मगध, ये सब इनकी काव्य कृतियां हैं। मगध काव्य संग्रह के लिए इनको साहित्य अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया। और अगर इनके कहानी संग्रह की बात करें तो उनका नाम है झाड़ी और संवाद। अपोलो के रथ यात्रा इनका वृतांत है और 20वीं शताब्दी के अंधेरे में साक्षात्कार ग्रंथ। इन महान कवि की कुछ कविताएं, कुछ रचनाएं हम आप तक पहुंचाएंगे जरूर, पर उससे पहले एक बेहद खूबसूरत गीत आप सभी के लिए। आप
तेरे चेहरे से हटे आँख तो दुनिया देखूं, तेरे चेहरे से हटे आँख तो दुनिया देखूं, सामने तू है तुझे देख के अब क्या देखूं, तेरे चेहरे से हटे आँख तो दुनिया देखूं। रात जुल्फों में तेरी, दिन तेरे रुखसारों में, रात जुल्फों में तेरी, दिन तेरे रुखसारों में, एक ही वक्त पे दिन रात का जलवा देखूं, तेरे चेहरे से हटे आँख तो दुनिया देखूं, तेरे चेहरे से हटे आँख तो दुनिया देखूं। तेरे जलवों की बहारें भी तमाशाई हैं, तेरे जलवों की बहारें भी तमाशाई हैं, मैं भी दिल थाम के कब तक ये तमाशा देखूं, तेरे चेहरे से हटे आँख तो दुनिया देखूं, तेरे चेहरे से हटे आँख तो दुनिया देखूं। देखता हूँ के नजारे भी तुझे देखते हैं, देखता हूँ के नजारे भी तुझे देखते हैं, तू ही बतला दे के मैं किस का नजारा देखूं, तेरे चेहरे से हटे आँख तो दुनिया देखूं, तेरे चेहरे से हटे आँख तो दुनिया देखूं, सामने तू है तुझे देख के अब क्या देखूं, तेरे चेहरे से हटे आँख तो दुनिया देखूं। डब डब अंधेरे में, समय की नदी में, अपने अपने दिए सिरा दो, शायद कोई दिया
क्षितिज तक जा सूरज बन जाए, हर सिंगार जैसे यदि चुए कहीं तारे, अगर कहीं शीश झुका बैठे हों मेड़ों पर पंथी पथारे, अगर किसी घाटी भटकी हो छायाएं, अगर किसी मस्तक पर जर्जर हो जीवन की त्रिपक्ता रिचाएं, पीड़ा की यात्रा के ओ पूरब यात्री अपनी ये नन्नी सी आस्था तिरा दो, शायद ये आस्था किसी प्रिय को तट तक ले जाए। सब में शामिल हो मगर सबसे जुदा लगती हो, सब में शामिल हो मगर सबसे जुदा लगती हो, सिर्फ हमसे नहीं खुद से भी खफा लगती हो, सब में शामिल हो मगर सबसे जुदा लगती हो, सिर्फ हमसे नहीं खुद से भी खफा लगती हो, सब में शामिल हो मगर झुकती है किसी की खातिर, सांस चढ़ती है न रुकती है किसी की खातिर, आंख उठती है न झुकती है किसी की खातिर, सांस चढ़ती है न रुकती है किसी की खातिर, जो किसी दर पे न ठहरे वो हवा लगती हो, जो किसी दर पे न ठहरे वो हवा लगती हो, सिर्फ हमसे नहीं खुद से भी खफा लगती हो, सब में शामिल हो मगर। ज़ुल्फ लहराए तो आंचल में छुपा लेती हो, होंठ थर्राए तो दांतों में दबा लेती हो, जुल्फ लहराए तो आंचल में छुपा लेती हो, होंठ थर्राए तो दांतों में दबा लेती हो, जो कभी खुल के न बरसे वो घटा लगती हो, जो कभी खुल के ना बरसे वो घटा लगती हो, सिर्फ हमसे नहीं खुद से भी खफा लगती हो, सब में शामिल हो मगर। जागी जागी नजर आती हो न सोई सोई,
तुम जो हो अपने ख्याला तुम्हें खोई खोई जागी जागी नजर आती हो न सोई सोई तुम जो हो अपने ख्याला तुम्हें खोई खोई किसी मायूस मुसव्विर की दुआ लगती हो किसी मायूस मुसव्विर की दुआ लगती हो सिर्फ हमसे नहीं खुद से भी खफा लगती हो सब में शामिल हो मगर सबसे जुदा लगती हो सिर्फ हमसे नहीं खुद से भी खफा लगती। श्रीकांत वर्मा जी की एक और रचना आप सभी के लिए, मेरे मन सावन बन सरिता के कूलों पर बहती पुरवाई सी सुधियां जब डोल जाएं कूप और तड़ाकों में बौराई राधा सी धोनियां जब झांक जाएं आषाढ़ी संध्या में नागर के गीतों से सपने जब तैर जाएं घुमड़ घुमड़ सावन बन मेरे मन कंगन बन तुलसी के चौरे पर शाम जले दिए सी प्रतीक्षा कुमारी हो चूड़ी की खनक श्वेत साड़ी की फिसलन की घड़ी बड़ी प्यारी हो धुले हुए खिले हुए पौधों से बच्चे हो ममता की क्यारी हो स्नेह की कलाई में बिछल रहा कंगन बन मेरे मन मधुवन बन गायों की खड़पड़ सुन तालों की लहरें जब सिहरे और जाग जाएं नूतन उपमाओं सी चिड़ियां जब नीड़ों से निकल चहचहाएं कच्ची पगडंडी पर उभरे पर चिन्हों को किरने जब चीन जाएं मेरे मन धूल धूप गंध रूप चंदन बन वंशी की पोरों में अंगड़ाता यौवन बन मेरे मन लिपट गई ये हंसी निगाह कभी कभी मेरे दिल से आके लिपट गई करे क्या के अपनी खुशी से भी हुए हम तबाह कभी कभी शब्द संसार में आज इतना ही। इस गीत को सुनिए और उसके बाद हुए समाचार। जब
दिल से आके लिपट गई। तुझे देख लूं मैं करीब से, तुझे मांग लूं मैं नसीब से, तुझे देख लूं मैं करीब से, तुझे मांग लूं मैं नसीब से, तेरी शोख जुल्फ के साए में जो मिले पनाह कभी